लिक्विड कूलर है हम लोग के पास MSI मैक कोर लिक्विड A13 360 अंडर बजट काफी अच्छा लिक्विड कूलर है ये। तो चलिए इसे हम लोग फटाफट ओपन करते हैं। तो ये है हम लोग के पास यूजर मैनुअल्स वगैरह MSI की तरफ से, और ये रहा स्टैम्प्स वगैरह। सिलिका जेल यूज करने वाले हैं। ये रहा लिक्विड कूलर। ये टोटल हम लोग को रेडी मिल रहा है, इसमें और असेंबल करने का कुछ रहा नहीं, फिट करेंगे। काफी अच्छा लुक के संग दिख रहा है हमको। देखिए MSI लिक्विड कूलर में एक बात तो है, एकदम असेंबल जो है प्रॉपर करके आता है, और इसमें सबसे बड़ा खासियत यही है, आपको उतना दिक्कत झेलना नहीं पड़ता। और इसमें टूल्स हैं काफ़ी हरा भरा भर भर के टूल्स नहीं है, टूल्स सिंपल सा रखा गया है ताकि आपको इंस्टॉलेशन में दिक्कत ना पहुंचे। तो चलिए टूल किट जो है इसको हम लोग बना लेंगे। सिंपल सा है थर्मल पेस्ट जो हम लोग पेस्ट के लिए यूज़ करेंगे। ये जो है ये कब यूज होगा, जब AMD के लिए। और ये है हम लोग के पास जो इंटेल के लिए LG A1700 लिखा हुआ दिख रहा होगा आपको। और अब ये लिक्विड कूलर जो है इसके अंदर ऐसे सेट होने वाला है। ये मदरबोर्ड के पीछे लगेगा, ऐसे मदरबोर्ड के पीछे लगाते वक्त आप ये जो इसके पीछे जो बोथ साइड टेप लगा हुआ है इसके ऊपर लेट हटा दें, और इसे पीछे के साइड से इसको हम लोग फिक्स करेंगे मदरबोर्ड। उसके बाद ये हेड सिंपल सा इसके ऊपर प्रोसेसर के ऊपर बैठ जाएगा। तो चलिए इसे